2021 সালে পশ্চিমবঙ্গে নির্বাচনের ঠিক আগে রাজ্যে ক্রমবর্ধমান ফ্যাসিবাদী হিন্দুত্ব প্রচারের বিরুদ্ধে গড়ে ওঠে একুশের ডাক মানুষের দাবি নামে একটি সমষ্টি এবং অনলাইন প্ল্যাটফর্ম। নির্বাচনের পর গণতন্ত্র, বৈচিত্র্য, জনগণের অধিকার ও ন্যায় বিচারের আন্দোলনকে চালিয়ে যাবার জন্য গ্রুপটি কাজ করতে থাকে। সমাজের বিভিন্ন সংগ্রামের সঙ্গে যুক্ত সৃজনশীল ও সক্রিয় অংশগ্রহণকারী মানুষ এই প্ল্যাটফর্মে একসাথে কাজ করেন। এই বছর আমাদের দেশ স্বাধীনতার 75 বছর পূর্ণ করবে। এই উপলক্ষে একুশের ডাক মানুষের দাবির নিবেদন, 75-এর দেশ, লোকশিকাথার জলছবি, বিশিষ্ট বিশেষজ্ঞদের দ্বারা বক্তৃতার একটি সিরিজ। এই সিরিজে আজকের বক্তা ইউসুফ সাইদ। ইউসুফ দক্ষিণ এশিয়ার শিল্প ও সংস্কৃতি নিয়ে পড়াশুনো করেন ও ছবি বানান। ওনার তৈরি খেয়াল দর্পণ, বসন্ত আর ক্যাম্পাস রাইজিং এই তিনটি ছবি পৃথিবীর বিভিন্ন প্রান্তে দেখানো হয়েছে। ওনার লেখা মুসলিম ডিভোশনাল আর্ট ইন ইন্ডিয়া বইটি রাটলেজ থেকে বেরোয় 2012 এবং 2019 সালে। ইউসুফ তসভির ঘর বলে একটি সংস্থা চালান। এটি দক্ষিণ এশিয়ার সংস্কৃতির উপর তৈরি একটি ডিজিটাল আর্কাইভ। বিভিন্ন ঐতিহাসিক, শিল্প সংগ্রহক এবং শিল্প বিশেষজ্ঞের কাছ থেকে ছবি ও প্রবন্ধ জোগাড় করে 2006 থেকে তসভির ঘর লোকপ্রিয় শিল্প নিয়ে ডকুমেন্টেশনের কাজ করছে। আজকে ইউসুফ বলবেন ক্যালেন্ডার শিল্প নিয়ে। ভারত মে ক্যালেন্ডার ও পোস্টার কলাকে বহুধার্মিক চিত্রকর। ভারতে ক্যালেন্ডার ও পোস্টার শিল্পের বহুধার্মিক চিত্রকর, এটাই শুনবো আমরা ওনার কাছ থেকে। হ্যালো, সব লোগো কা স্বাগত হ্যায়। মেরা নাম ইউসুফ সঈদ হ্যায়। মে ইয়াহাঁ বাত করনে যা রাহা হুঁ ক্যালেন্ডার আর্ট অর পপুলার আর্ট জো হাম সব লোগ দেখতে হ্যায় হামারে আপনে চারো তরফ। তো জব হাম আর্ট কি বাত করতে হ্যায় ইয়া কলা কি বাত করতে হ্যায় তো জ্যাদাতর লোগ ইয়ে সমঝতে হ্যায় কি কলা এক এসি চিজ হ্যায়, চিত্রকলা, জো কিসি কিসি আর্ট গ্যালারি মে হতি হ্যায় ইয়া কুছ বহুত হি আমির লোগো কে ঘরো মে বড়ি বড়ি জো পেইন্টিংস হতি হ্যায় ইয়া কোই বহুত বড়ে বিদ্বান কলাকার কি বানাই হুই কোই চিত্র হ্যায় উসি কো আর্ট সমঝা জাতা হ্যায় জ্যাদাতর। লেকিন এসা নেই হ্যায়, আর্ট তো সবকি লাইফ মে হ্যায়, সবকি জিন্দগি মে কলা হ্যায়, হাম সব কে ঘরো মে কোই না কোই কলা জেসি কোই না কোই চিজ হতি হ্যায়, হাম সব কি লাইফ মে হাম সব কো জরুরত হতি হ্যায় কলা কি। অর জো আম লোগ হ্যায় জো জিসকো হাম জনতা কে সকতে হ্যায় ইয়া আম লোগ হ্যায় উন সব কি আপনি আপনি পসন্দ হতি হ্যায়, সব আপনে আপনে পসন্দ কে হিসাব সে আপনে আপনে টেস্ট কে হিসাব সে আর্ট আপনি লাইফ মে রাখতে হ্যায়, আপনে ঘরো মে রাখতে হ্যায়, আপনে কাম কি জগা পে রাখতে হ্যায় অর সড়কো পে হর জগা আপকো কুছ এসে আর্ট কে নমুনে, এসে আর্ট কে এক্সাম্পল মিলেঙ্গে জো বহুত সিরিয়াসলি লোগ উসকো নেহি লেতে হ্যায় লেকিন ও আর্ট হ্যায়। তো মে আপকো কুছ এসে কলা কি চিত্রকলায় এসি দিখানে যা রাহা হুঁ জো হাম সব কি লাইফ মে হামারি সব কি হতি হ্যায় লেকিন হাম উসকো বহুত জ্যাদা ঠিক তরহ সে সিরিয়াস তরহ সে নেহি লেতে হ্যায়। তো মে আপকো ইয়াহাঁ স্লাইড শুরু করুঙ্গা অর হাম ইসকে বারে মে বাত করেঙ্গে। ये कैलेंडर और पोस्टर्स जो होते हैं ये बहुत सारे लोगों के घरों में होते हैं और पिछले 100-150 साल से लोग इस्तेमाल करते आ रहे हैं भारत में। जब से प्रिंटिंग प्रेस आई, जब से छापा छपाई आई, तब से कैलेंडर और पोस्टर्स, धार्मिक तस्वीरें, ये सारी चीज़ें हमारे लाइफ में बहुत शुरू से रही हैं। 100 से ज़्यादा साल हो गए। তো মে উসি কে বারে মে বাত করুঙ্গা কি জো উসকে আর্টিস্টস হ্যায়, জো উসকে চিত্রকার হ্যায়, উনকি কিয়া লাইফ হ্যায়, ও কিস তরহ কি চিজে বানাতে আ রহে হ্যায় অর ও এসে আর্টিস্ট হ্যায়, ও এসে চিত্রকার হ্যায় জিনকো বহুত জ্যাদা জিনকো জিনকে বারে মে কোই জানতা নেহি হ্যায়, উনকে বারে মে না তো উনকে নাম কিসি কো পতা হ্যায়। বড়ে বড়ে জো আর্টিস্ট হোতে হ্যায় হামারে উনকে নাম তো সবকো মালুম হ্যায়, এম এফ হুসেন হ্যায় ইয়া অর কোই বড়ে বড়ে আর্টিস্ট হ্যায়, সবকো উনকে নাম পতা হ্যায়। লেকিন জো ক্যালেন্ডার অর পোস্টার কে আর্টিস্ট হ্যায়, জিনকি তসভিরে ছপতি হ্যায় অর লোগো ঘরো মে লাগতি হ্যায়, উনকে বারে মে কিসি কো নেহি মালুম হ্যায় অর উনকি কিয়া লাইফ হ্যায়, কিস তরহ কি চিজে বানাতে হ্যায়, উসি কে বারে মে মে থোড়া সা বাত করুঙ্গা। তো নর্মালি জব হাম দেখতে হ্যায় হামারে শহরো মে, হামারে গাঁও মে,
इस तरह के पोस्टर्स मिलते हैं, आपने देखा होगा, आपने भी खरीदे होंगे शायद अपने घर में लगाने के लिए, जब कोई फेस्टिवल होता है, दिवाली या कोई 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 पूजा या कोई और फेस्टिवल, ईद या क्रिसमस, उसमें लगभग सभी लोग अपने घर में सजाने के लिए पोस्टर्स या कैलेंडर्स खरीदते हैं, अपने घर को साफ सुथरा करते हैं, पेंट करते हैं, और उसमें कोई पोस्टर लगाते हैं, कोई कैलेंडर लगाते हैं, कोई नई तस्वीर लगाते हैं। और ये आप ये कह सकते हैं कि ये कैलेंडर और पोस्टर एक खास वर्ग, हमारी सोसाइटी का एक खास वर्ग ही इस्तेमाल करता है, क्योंकि बहुत सारे और लोग जिनको हम कह सकते हैं कि जो अमीर लोग हैं या बुद्धिजीवी लोग हैं, वो जिस तरह की तस्वीरें लगाते हैं अपने घरों में, उसको आप कह सकते हैं कि वो बहुत ज्यादा ऐसी तस्वीरें हैं जिसको हर एक आदमी नहीं समझता। तो ये एक ऐसा, लेकिन जो कैलेंडर और पोस्टर हैं, ये सब आम आदमी, जो जनता, जो आम लोग हैं, वो लगाते हैं। और इसकी अपनी एक टेस्ट है, इसका अपना एक स्टाइल है बनाने का। इसमें बहुत सारी चीजें हैं जो हो सकता है कि कुछ लोग को पसंद ना आए, लेकिन जैसा मैंने कहा कि आर्ट और कला जो है वो पसंद के ऊपर है, आप किस चीज को ज्यादा पसंद करते हैं। मैं कोई एक टाइप की आर्ट पसंद करता हूं, मैं अपने घर में वो लगाऊंगा, कोई दूसरा है दूसरे टाइप के आर्ट पसंद करता है, वो लगाएगा। तो ये इस तरह की तस्वीरें आपको आपको हर शहर में, हर गांव में बिकती हुई मिल जाएंगी। इसमें धार्मिक तस्वीरें भी होती हैं, इसमें कुछ सीनरीज भी होती हैं, इसमें कुछ सुंदर महिलाओं की तस्वीरें होती हैं, सुंदर बच्चे, क्यूट बेबीज, उनकी पिक्चर्स होती है, हमारे सिनेमा के एक्टर्स एक्ट्रेसेस की पिक्चर्स होती हैं, तरह तरह की चीजें, और बहुत से फॉरेन कंट्रीज के तस्वीरें भी होती हैं। और एक तरह से आप ये कह सकते हैं कि इन तस्वीरों में ये कैलेंडर्स जो लोग इनको इस्तेमाल करते हैं, जो अपने घर में लगाते हैं, उनके लिए एक तरह से उनके सपने, उनकी जो डिजायर्स हैं, उनको एक तरह से पोर्ट्रे करते हैं। और इसमें धार्मिक कैलेंडर भी होते हैं, इसमें वेस्टर्न कंट्रीज के सीन्स होते हैं, ऐसे ऐसे जगहों के सीन जहां हम जाना चाहते हैं मगर जा नहीं सकते, तो उसको हम एक तरह से अपने घर में लाने की कोशिश करते हैं, उन सीन्स को। तो इसमें और भी, और ये खासतौर पर ये इस तरह की जो धार्मिक तस्वीरें हैं और धार्मिक जो चीजें हैं, ये खासतौर पर जो धार्मिक स्थल हैं, जैसे मंदिर हैं, मस्जिद हैं, या दरगाहें हैं, मजार हैं, उनके आसपास ये ज्यादा मिलते हैं। ये कहाँ से शुरू हुए, कैसे हुआ, इसके बारे में मैं थोड़ा सा शुरुआत से बताना चाहता हूँ। ये आज तो बहुत सारे कलर पिक्चर्स और तरह तरह की नई टेक्नोलॉजी से चीजें बनने लगी हैं, लेकिन ये जब शुरुआत हुई तो हम 19वीं शताब्दी में जाते हैं। वहां एक महान हमारे चित्र कलाकार थे, राजा रवि वर्मा, जो केरला में थे। वो राजा रवि वर्मा पहले भारतीय आर्टिस्ट थे जिन्होंने एक तरह से वेस्टर्न या यूरोपियन स्टाइल में पेंटिंग्स बनानी शुरू की। और भी कुछ आर्टिस्ट थे उसके आसपास। उससे पहले जो इंडिया में पेंटिंग्स बनती थी वो बहुत फ्लैट होती थी, उसमें बहुत ज्यादा डायमेंशन नहीं होती थी। लेकिन इन्होंने क्या किया कि इन्होंने एक तरह से लाइट एंड शेड का यूज किया और मॉडल्स को यूज किया, अपने सामने रख के मॉडल्स को देख करके वो पेंटिंग्स बनाते थे, तो बहुत रियलिस्टिक, बिल्कुल असली वो पेंटिंग दिखती थी। और उनकी बनाई हुई जो धार्मिक पिक्चर्स थी वो काफी पॉपुलर हुई, बहुत लोग उनको लेते थे। तो उन्होंने फिर सोचा कि मैं इसको अगर छापना शुरू करूं तो और ज्यादा ये फायदा होगा। तो उन्होंने पहले जर्मनी में उनको छपवाना शुरू किया, फिर उसके बाद इंडिया में उन्होंने बॉम्बे में और लोनावला में एक प्रिंटिंग प्रेस बनाई और उसमें ये तस्वीरें छापनी शुरू की और बहुत ज्यादा पॉपुलर हुई। आज भी अगर आप किसी पुराने मंदिरों में या मजारों में जाएं तो वहां पे राजा रवि वर्मा की के प्रेस से छापी हुई तस्वीरें आज भी आपको मिल सकती हैं, पोस्टर्स, और ये काफी पॉपुलर हुए। इसी तरह से और भी जगहों पे, जैसे कलकत्ता में भी एक कलकत्ता आर्ट स्टूडियो उस समय शुरू हुआ 1885 और 90 में, जहां पे इस तरह के उस खास स्टाइल में धार्मिक पिक्चर्स बननी शुरू हुई। और कलकत्ता या बंगाल में अगर आप देखें तो वहां का अपना एक जो चित्रकला की पुरानी रीत है, जो पट या पटवा आर्टिस्ट हैं जो इस तरह की तस्वीरें बनाते थे, जो कालीघाट मंदिर के आसपास ये तस्वीरें बननी शुरू हुई। और
उसका भी बहुत इन्फ्लुएंस है कैलेंडर आर्ट में। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो पट आर्टिस्ट हैं, जो चित्रकार हैं, उनकी जो धार्मिक अपनी पहचान है वो काफी मिक्स है। वो हिंदू मुस्लिम एक तरह से है, वो आधे मुस्लिम होते हैं आधे हिंदू होते हैं, एक तरह से उनके नाम मुसलमान होते हैं, लेकिन वो हिंदू हिंदुओं की जो रीत है, जो उनकी जो पुरानी धार्मिक बातें हैं वो सब जानते हैं और उसकी तस्वीरें बनाते हैं, मुसलमानों की भी बनाते हैं। तो इस तरह से एक अलग अलग स्टाइल की पेंटिंग्स आनी शुरू हुई और उनका यूज हुआ जो कैलेंडर और पोस्टर आर्ट में काफी यूज हुआ। और वही आगे चल करके आप देखें कि जो आगे आने वाले जो आर्टिस्ट हुए या कलाकार हुए, उनमें भी हिंदू और मुस्लिम साथ में थे और एक दूसरे की पेंटिंग्स वो बनाते थे। उसमें कोई ऐसा नहीं है कि अगर कोई इस्लामिक थीम है तो वो सिर्फ मुस्लिम ही बनाएगा या कोई हिंदू थीम है तो सिर्फ हिंदू ही बनाएगा। उसमें काफी मिक्स था और अलग अलग पेंटिंग स्टाइल्स इसमें आकर के मिले। और ये सारे स्टाइल्स मिलने के बाद एक नया स्टाइल जिसको हम आज कभी कभी बाजार आर्ट भी बोलते हैं, जो बाजारों में बिकने वाला आर्ट, उसको बाजार आर्ट भी बोला जाता है। और वो बहुत सारी प्रिंटिंग प्रेसेस ने उनको लेकर के छापना शुरू किया और उनको बना करके बेचना शुरू किया। रवि वर्मा की प्रेस से जो चीजें छपी उसमें जो उन्होंने हिंदू देवी देवताओं को जिस तरह से पोर्ट्रे किया, वो उसका इन्फ्लुएंस, उसका असर आगे आने वाले चित्रकारों पर हुआ। और उसके बाद लगभग सारे ही चित्रकार उस तरह से हिंदू देवी देवताओं को बनाने लगे, जिसमें बहुत ही रियलिस्टिक, बिल्कुल असली चीज दिखती थी। क्योंकि वो जब हिंदू देवी देवताओं को भी जब पोर्ट्रे करते थे तो उनके लिए वो ह्यूमन मॉडल्स जो सामने रखते थे, एक मनुष्य को सामने रख करके वो पेंटिंग बनाते थे। और इस बात को काफी इसमें बहुत उनकी प्रॉब्लम्स भी हुई, काफी कंट्रोवर्सीज हुई, बहुत से लोगों ने इसके खिलाफ बात की कि ये आप ऐसा कैसे कर सकते हैं कि भगवानों को या या हिंदू देवी देवताओं को बनाने के लिए आप एक मनुष्य को सामने रख करके बनाएं। तो इस पे काफी कंट्रोवर्सी हुई, लेकिन वो बनाते गए और उनकी तस्वीरें छपती गईं और आगे चलती गईं। और एक बहुत मजेदार बात ये हुई कि उसी समय चूंकि प्रिंटिंग प्रेस आ गई थी और अंग्रेजों का दौर था, अंग्रेजों का क्या हमारे ऊपर राज था, तो बहुत सारे प्रोडक्ट्स, बहुत सारे सामान जो यूरोप से आ रहे थे वो बिक रहे थे इंडिया में। और उनके एडवर्टाइजमेंट्स उनके भी छप रहे थे उस टाइम में। तो उनको जब अपने प्रोडक्ट एडवर्टाइज करने होते हैं, उनको बहुत ज्यादा प्रमोट करना है, तो उन्होंने भगवानों की तस्वीरें भी उसमें इस्तेमाल की। जैसा आप देख सकते हैं, ये एक भगवान की तस्वीर भी है लेकिन साथ में एक यूरोपियन प्रोडक्ट, एक बेबी फूड या मिल्क पाउडर लैक्टोजेन का भी एडवर्टाइजमेंट है। तो इस तरह से एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज हुई कि प्रोडक्ट जो यूरोप से आ रहे थे या इंडिया में बन रहे थे, इंडियन कंपनीज या यूरोपियन कंपनीज बना रही थी, जैसे ये सोप है, साबुन का ये एड भी है और कैलेंडर भी है 1936 का, और इसमें भगवान की तस्वीर भी है। तो एक तरह से उन्होंने बहुत सारी चीजों को मिलाने की कोशिश की ताकि उनके प्रोडक्ट्स पॉपुलर हों, उनके प्रोडक्ट ज्यादा से ज्यादा लोग उसको देख पाए। और चूंकि ये एक नया दौर था, एक मॉडर्न टाइम था, तो मॉडर्निटी जो नई नई चीजें हैं यूरोप से आ रही हैं उनको भी इन कैलेंडर आर्ट्स में इस्तेमाल किया गया। जैसे आप ये इस पिक्चर को देख सकते हैं कि एक इंडियन फैमिली है, किस तरह से वो एक डाइनिंग टेबल पर बैठ करके नाश्ता कर रही है या खाना खा रही है। उसमें आप देख सकते हैं कि टेबल, चेयर, एक कुत्ता भी है, और जो महिला है वो तो भारतीय साड़ी पहने हुए है लेकिन जो मेल मेंबर है वो टाई पहने हुए है। और उनके उनका जो चेहरे के जो बनावट है वो काफी यूरोपियन जैसी है। पीछे एक रेडियो भी रखा है, एक फैन रखा है। तो एक तरह से एक मॉडर्न, एक नया जमाना, नया दौर आ रहा है, तो नए दौर की नई चीजें ये भी कैलेंडर में। और लोगों को शौक भी था कि हम नई चीजें, हम नए बन जाए, हम मॉडर्न बन जाए। तो इस तरह की तस्वीरें लोगों के घरों में बननी शुरू हुई। और भी इस तरह के कैलेंडर आर्ट हैं जिसमें आप देख सकते हैं कि बच्चा है और एक टीवी भी है और एक डॉल भी है।
तो ये सारी चीजें बहुत एक एक तरह से उस समाज को, उस टाइम के समाज को समझने की, हमें इससे समझने की को मिलता है कि क्या हो रहा था उस टाइम पे 1940s में, 50s में, या उसके आगे जो नया जमाना आया, नया दौर आया, उसमें ये सारे जो सिंबल्स हैं, ये सारे जो चित्रों के जरिए किस तरह से मॉडर्न टाइम्स को हमारे घरों में लाया जा रहा है। और एक और जो अच्छी चीज हुई वो ये कि जब हमारा देश आजाद हो गया तो आजादी में जो नया देश बन के निकला, नया भारत बन के निकला, तो उसमें जो तरक्की हो रही है, जो विकास हो रहा है, उसमें चूंकि हमारा देश ज्यादातर गांव में रहने वाला है और खेती बाड़ी करने वाला है, तो गांव में क्या खेती बाड़ी को कैसे नया रेवोल्यूशन लाया जाए, जिसको हम ग्रीन रेवोल्यूशन भी बोलते हैं, तो इसको कैलेंडर्स में बहुत ज्यादा इस्तेमाल हुआ। क्योंकि ज्यादातर कैलेंडर्स और पोस्टर्स गांव में लगते थे, लोगों के घरों में लगते थे, तो उनको एक तरह का मैसेज भी भेजना, एक तरह का पैगाम भेजना कि हम नया भारत बना है, तो नया उसमें हर चीज की क्रांति आ रही है, एक तरह से हरित क्रांति यानी ग्रीन रेवोल्यूशन आ रहा है, खेती के नए नए तरीके आ रहे हैं, किस तरह से हमें अपनी प्रोडक्टिविटी, हमारा जो अनाज है वो ज्यादा से ज्यादा उगाना है, कैसे आगे बढ़ना है, इस तरह की चीजें आ रही हैं। अच्छा, लेकिन उसके साथ साथ ये भी है कि जब कोई फैमिली अपने घर में एक पिक्चर लगाती है तो उनको एक एक सुंदर पिक्चर चाहिए, उनको सिर्फ कोई मैसेज नहीं बताना है बल्कि एक सुंदरता भी दिखानी है, तो सुंदर पिक्चर के लिए एक महिला, एक सुंदर महिला है और पीछे एक ट्रक है जो एक रास्ते में आ रहा है, तो गाँव एक मॉडर्न विलेज, उसमें गाँव में ट्रक्स भी हैं और ट्रकों में सामान आ रहा है, जा रहा है, इस तरह की चीजें बहुत ज्यादा 20th century में ये आनी शुरू हुई। अब मैं थोड़ा सा आर्टिस्ट्स के बारे में बताता चलूं, अगर आप इस पिक्चर को गौर से देखें तो इसमें नीचे एक आर्टिस्ट का नाम भी लिखा हुआ है, आप अगर देख सकते हैं, वो लिखा है H.R. Raja। H.R. Raja एक तरह से वो जो मैंने पहले बताया राजा रवि वर्मा, उनसे भी ये एक तरह से इंस्पायर होकर के ये नाम रखा, लेकिन मैं आगे चल के आपको बताऊंगा ये H.R. Raja का रियल नाम क्या है, पूरा नाम क्या है वो आगे बताऊंगा। तो लगभग सारे ही पेंटिंग्स में कहीं नीचे कहीं कोने में एक आर्टिस्ट का नाम, चित्रकार का नाम जरूर होता है। कभी कभी जो पब्लिशर्स होते हैं, जो छापने वाले होते हैं, वो नाम हटा भी देते हैं, कभी कभी वो रखने देते हैं। तो जैसा मैंने बताया कि जो विकास हो रहा है, जो क्रांति आ रही है, जो हरित क्रांति, वो बहुत ज्यादा इन पेंटिंग्स में, इन कैलेंडर्स में बहुत ज्यादा पोर्ट्रे की जा रही है। अच्छा, एक बात ये है कि ये जो कैलेंडर आर्ट है, जो ये चित्र हैं, ये कहीं पर रखे नहीं जाते, लोगों के घरों में लगते हैं, एक साल लगने के बाद, एक वर्ष जब कंप्लीट हो गया तो फेंक देते हैं, या कहीं वो फट जाता है या निकल जाता है, क्योंकि इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं होती, पेपर क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं होती, तो फट जाता है या फेंक दिया जाता है। तो हमारा बहुत सारे इस तरह के जो चित्र हैं वो खत्म हो चुके हैं, वो हमारे पास नहीं है, हमें नहीं मालूम कि क्या क्या चित्र बन रहे थे, लेकिन कुछ लोगों ने इनको कलेक्ट किया है। अच्छा, ये ऐसे चित्र हैं जो, जैसे मैंने बताया, किसी आर्ट गैलरी में भी नहीं लगते थे, किसी म्यूजियम में या किसी लाइब्रेरी में भी नहीं प्रिजर्व करते थे, कुछ कुछ लोगों ने अपने पर्सनल कलेक्शन में इनको कहीं कहीं प्रिजर्व किया, तो वो कहीं से मिल जाते हैं। तो मैं जो आपको दिखा रहा हूँ, ये सारे कुछ पर्सनल कलेक्शंस में इस तरह की पिक्चर्स हैं जो अभी भी रखी हुई हैं, या उनको प्रिजर्व किया गया है, या लोगों को शौक था, जैसे बहुत से लोगों को हॉबीज होते हैं, कोई स्टैम्प्स कलेक्ट करता है, डाक के स्टैम्प्स, या कोई कॉइन्स, सिक्के कलेक्ट करता है, तो कुछ लोग ऐसे हैं जो कैलेंडर आर्ट को कलेक्ट करते हैं, जमा करके रखते हैं अपने साथ, एक तरह की हॉबी होती है। तो ऐसे बहुत से कलेक्शंस हैं जिनको हमने देखा और उनमें से हमने कुछ को स्कैन करके एक प्राइवेट कलेक्शन बनाने की कोशिश की है। अब मैं आपको बताऊं कि ये जो टाइम था 20वीं शताब्दी के शुरू में, जो जब अंग्रेजों के साथ हमारे देश की आजादी की लड़ाई चल रही थी, तो बहुत सारे कैलेंडर्स और पोस्टर्स ऐसे हैं जो आजादी की लड़ाई में जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे, जो उनके बारे में भी हैं, जैसे गांधी, सरदार पटेल, नेहरू, ये सब बहुत ज्यादा इन कैलेंडर्स और पोस्टर्स में दिखाए गए हैं। और एक तरह से
एक तरह से वो टाइम ऐसा था लेट 19th सेंचुरी अर्ली 20th सेंचुरी जिसमें देश का एक एक नया देश बनने का एक टाइम था और एक नया भारत की कल्पना की जा रही थी कि कैसा नया भारत होगा, जब अंग्रेज छोड़ के चले जाएंगे तो हमारा नया भारत कैसा होगा। और एक तरह से भारत माता का जो कॉन्सेप्ट है मदर इंडिया, वो भी बहुत ज्यादा इन पोस्टरों में, इन कैलेंडर्स में दिखाया जा रहा है कि हमारी हमारी जो धरती है, हमारी जो जो भारत है, वो एक तरह से हमारी माता है, हम इसको पूजते हैं। और तो जो जो इन कैलेंडर्स में बहुत ज्यादा जो फ्रीडम फाइटर्स हैं और भारत माता, इनका बहुत ज्यादा दिखाया गया है। लेकिन एक चीज आप देखेंगे, जैसे ये कैलेंडर आप देखते हैं भारत माता के चारों तरफ जो फ्रीडम फाइटर्स हैं, लेकिन ऊपर टॉप पर एक तरफ जीसस क्राइस्ट है, गांधी है, और दूसरी तरफ बुद्ध है, गौतम बुद्ध है, और बाकी दूसरे फ्रीडम फाइटर्स हैं। इसी तरह से मैप, जो हमारे देश का जो नक्शा है, उसको भी काफी इन पोस्टरों में दिखाया गया है, कैलेंडर्स में दिखाया गया है, और जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे वो जगह जगह दिखाए गए हैं। कुछ मैप्स इसमें ऐसे हैं जो 1947 से पहले के हैं, कुछ उसके बाद के हैं, तो आप देख सकते हैं। और मैं एक बात बता दूं कि इन सब की छापने का जो जगह थी वो साउथ इंडिया के अलावा कैलकटा भी एक बहुत बड़ा सेंटर था, जहाँ बहुत सारे पब्लिशर्स थे जो जो ये इस तरह के कैलेंडर्स छाप रहे थे। और वो ऐसा भी करते थे कि बहुत सारी पिक्चर्स बना करके एक एक कैटलॉग बनाते थे, और जैसे मैं, मेरी कंपनी है, मैं एक कैलेंडर छापना चाहता हूँ, तो मैं इस पब्लिशर के कैटलॉग को देखूंगा और कैटलॉग्स में चूज करूंगा कि कौन सी पिक्चर्स मुझे पसंद है, और ये पिक्चर आप मेरे ब्रांड नेम के साथ इसको छाप सकते हैं। तो इनमें से बहुत सारी जो पिक्चर्स मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये उन कैटलॉग्स से आई हैं जो कैलेंडर छापने वाले पब्लिशिंग कंपनियां बनाती थी। तो जैसा मैंने बताया कि जो फ्रीडम स्ट्रगल चल रही है, हमारे देश की आजादी की लड़ाई चल रही है और एक नया देश बन रहा है, भारत बन रहा है, तो उसमें धर्म भी एक बहुत बहुत महत्वपूर्ण चीज है। धार्मिक आइडेंटिटी, रिलीजियस आइडेंटिटी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, और एक तरह से इन पोस्टरों में, कैलेंडरों में काफी हद तक एक हिंदू नेशन या एक हिंदू तरह से एक नई जो देश बन के आ रहा है, उसमें हिंदुत्व, हिंदुत्व तो नहीं कहेंगे, वो तो आज की टर्म है, लेकिन उस जमाने का जो एक एक रिवाइवल हो रहा है उसमें वो बहुत ज्यादा नजर आता है। और भारत माता को बहुत बहुत ज्यादा अलग अलग तरीकों से पेश किया जा रहा है, और भारत माता एक बहुत ही ताकतवर, एक बहुत पावरफुल चीज है। जैसे आप इस पोस्टर में देख सकते हैं कि इसमें जो शेर हैं, बबर शेर या टाइगर्स या लायंस, उनको पेश किया जा रहा है दिखाने के लिए कि भारत माता जो है वो शेर के साथ चलती है और वो भारत को आजादी की तरफ ले जा रही है, वगैरह वगैरह। तो जैसा मैंने बताया कि इसमें धर्म बहुत ज्यादा है इन कैलेंडर्स में, और पॉपुलर इमेजेस भी हैं। ये तो खैर बहुत बाद की तस्वीर है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, लेकिन अगर हम सिर्फ देश की आजादी की लड़ाई की बात करें तो उसमें काफी एक तरह से एक हिंदू आइडेंटिटी को काफी पेश किया गया है। लेकिन इसके साथ साथ मैं ये भी बताना चाहता हूँ, जैसा मैंने कहा कि जो पब्लिशर्स थे और जो आर्टिस्ट्स थे वो मिले जुले थे। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हिंदू आर्टिस्ट जो है वो हिंदू पिक्चर बनाएगा या मुसलमान चित्रकार जो है वो मुसलमान पिक्चर बनाएगा, ऐसा नहीं है। ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये एक एडवर्टिजमेंट है जो लाहौर से छपा है। इसमें लिखा हुआ है धार्मिक तस्वीरें, और इसमें लिखा है अगर आप अपने घरों को भगवान रामचंद्र और कृष्ण और दूसरे धर्मात्माओं और बहादुरों की तस्वीरों से सजावट देना चाहें तो अरोड़ बंस प्रेस अनारकली लाहौर की बनी हुई धार्मिक तस्वीरें खरीदें। यानी एक कंपनी है जो लाहौर में, इसका नाम है अरोड़ बंस प्रेस अनारकली लाहौर, और वो उनका ये एडवर्टिजमेंट है जो एक उर्दू न्यूज़पेपर में छपा है। यानी एक हिंदू पब्लिशर का एडवर्टिजमेंट उर्दू न्यूज़पेपर में छपा है जो धार्मिक तस्वीरें छापते हैं, और वो उनकी उनकी तस्वीरें काफी आगे आपको मिल भी सकती हैं। तो इस तरह के बहुत सारे प्रिंटिंग प्रेसेस थे जिनकी आइडेंटिटी, जिनकी पहचान जो है वो कोई फिक्स्ड नहीं थी कि कोई हिंदू है तो वो हिंदू तस्वीर ही छापेगा या कोई मुसलमान है तो सिर्फ मुसलमान तस्वीर ही छापेगा, ऐसा नहीं था। उसमें काफी मिक्स था।
तो बहुत सारे ऐसे आर्टिस्ट आपको मिलेंगे जिन्होंने बहुत अच्छी हिंदू तस्वीरें बनाई, जैसा मैं आपको ये एक पिक्चर दिखा रहा हूँ जिसमें शिव और शिवलिंग है जिसके ऊपर एक एक महिला है जो फूल डाल रही है। ये तस्वीर के आर्टिस्ट का नाम है पी सरदार। पी का क्या फुल फॉर्म है मुझे नहीं मालूम है, मैंने इसके बारे में थोड़ी और रिसर्च करने की जरूरत है, लेकिन पी सरदार एक एक मुस्लिम आर्टिस्ट है। सरदार जो नाम है वो एक मुस्लिम आर्टिस्ट है और ये महाराष्ट्र के थे, कोल्हापुर के थे शायद, अभी रिसेंटली इनकी डेथ हुई है। और पी सरदार ने बहुत सारी हिंदू तस्वीरें बनाई हैं, बहुत सारे आप देख सकते हैं, और एक तरह से वो कहते हैं कि हिंदू भगवानों के भक्त भी थे, मुसलमान थे लेकिन भक्त भी थे। तो आप देख सकते हैं कि इसमें एक नीचे कॉर्नर में उनका नाम लिखा हुआ है पी सरदार, और उन्होंने शिव की तस्वीर बनाई है। पी सरदार की बनाई हुई और भी तस्वीरें हैं जिसमें शिव को उन्होंने अलग अलग तरीके से पेश किया है, और उसमें और दूसरे हिंदू देवी देवताओं को भी उसमें उन्होंने बनाया है। इसी तरह से जैसा मैंने कहा कि रवि वर्मा प्रेस जो थी उसमें सिर्फ हिंदू तस्वीरें ही नहीं छप रही थी बल्कि उसमें इस्लामिक पिक्चर्स भी थी। जैसे आप देख सकते हैं कि ये रवि वर्मा फाइन आर्ट लिथो वर्क्स कार्ला लोनावला से छपी हुई तस्वीर है, ये 1910 की है, और ये मदीना मुनव्वरा जो मदीना का श्राइन है, जो प्रॉफिट मोहम्मद का श्राइन है, वहां की ये पिक्चर है। इसमें आप देख सकते हैं, जैसा कि आप शायद पता भी होगा कि बहुत से मुसलमान जो हैं वो तस्वीरें रखना पसंद नहीं करते हैं। कुछ लोगों का ये मानना है कि इस्लाम में पिक्चर्स बनाना या पिक्चर अपने घर में रखना अच्छी बात नहीं है और इस्लाम इसके खिलाफ है। ऐसा नहीं है एग्जैक्टली, बहुत सी तस्वीरें बनी है, आई मीन पूरा इस्लामिक आर्ट है जो आप देख सकते हैं, तरह तरह की चीजें उसमें बनी है, लेकिन फिर भी उन्होंने कोशिश ये की है कि अगर वो इस्लामिक आर्ट इस्लामिक पिक्चर्स बनाएं तो उसमें कोई मनुष्य की तस्वीर या कोई ह्यूमन फिगर ना बनाए या उसमें कोई देवी देवता ना बनाए, क्योंकि इस्लाम में कोई देवी देवता नहीं होता, कोई भगवान की कोई पिक्चर नहीं होती। तो इसलिए अगर जैसे मदीना या मक्का की तस्वीर बनाई है तो उसमें कोई कोई इंसान या कोई मनुष्य नहीं बनाया गया। लेकिन एक बहुत इंटरेस्टिंग पिक्चर है जो आपने शायद देखी होगी, जो काफी जगहों पे मिलती है, इसको बोलते हैं बुर्राक। बुर्राक जो है वो एक एक मिथिकल एक एक काल्पनिक एक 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 चीज है, जो एक तरह का एक घोड़ा भी कह सकते हैं आप उसको, जो उड़ता है, जिसको जिसके पर लगे हुए हैं वो उड़ता है, और वो एक कहानी है प्रॉफिट मोहम्मद मोहम्मद रसूलुल्लाह के बारे में, कि उनको एक दिन एक भगवान ने खुदा ने उनको बुलाया जन्नत में एक रात के लिए, वो गए और फिर वहां से वापस आए, और वो जो गए तो वो इस बुराक के ऊपर राइड करते हुए गए, उन्होंने इस बुराक के ऊपर सफर किया, तो वो बुराक के ऊपर चढ़े और वो बुराक उड़ता हुआ उनको जन्नत में ले गया और वहां उन्होंने भगवान से खुदा से मुलाकात की और फिर वो वापस आए। ये जो एक इमेजिनेशन है, ये जो एक कहानी है, इसको एक तरह से आप कह सकते हैं जैसे और दूसरे धर्मों में, जैसे हिंदुइज्म में बहुत सारी माइथोलॉजी बहुत सारी मिथिक चीजें होती है, ऐसे ही इस्लाम में भी बहुत सारी चीजें हैं जिनको इन पॉपुलर तस्वीरों में पेश किया गया है और आर्टिस्ट ने बनाया है। इसके बाद इसको मैं और आगे भी इसके दूसरे वर्जन्स बनाऊंगा बता दिखाऊंगा। इसी तरह से ये एक और इस्लामिक पिक्चर है जिसमें अगेन आप देख सकते हैं कि कोई मनुष्य नहीं दिखाया गया है, ये कर्बला का एक नक्शा है। बहुत सी ये जो तस्वीरें होती थी, बहुत से जो ये कैलेंडर्स होते थे, इनको नक्शा भी बोलते थे। नक्शा वैसे तो इसको नक्शा को ट्रांसलेट अगर हम करें तो मैप होता है, लेकिन नक्शा का मतलब एक इमेज भी हो सकता है, एक तस्वीर भी हो सकता है, एक चित्र भी हो सकता है। और नक्शा नॉर्मली जो पिलग्रिमेज की जो जगहें होती थी, जहाँ आप एक धार्मिक स्थल होता है, जहाँ एक धार्मिक आप जाते हैं, जहाँ पर जिस ट्रैवल करके जाते हैं, उसको उसको उस उसका एक नक्शा बनाते हैं कि आप अगर जाएंगे वहां, जैसे आप मक्का या मदीना जाएंगे या आप अजमेर दरगाह पे जाएंगे, तो वहां पे आपको कौन कौन सी जगह कौन कौन सी चीजें मिलेंगी जो आपको ट्रैवल करना है, जहां जाकर के आपको अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करनी है।
तो एक तरह से इसलिए उसको नक्शा कहते हैं। हिंदू जो धार्मिक स्थल हैं उनके भी नक्शे होते हैं, उनके भी उसमें भी डिटेल्स होती हैं कि आपको पहले कहाँ जाना है फिर उसके बाद कहाँ जाना है। जैसे अगर आपको बनारस जाते हैं तो बनारस में आपको कौन से घाट पे पहले जाना है, फिर कौन से मंदिर में जाना है, फिर कौन से मंदिर में, फिर कौन से घाट पे, तो उसका पूरा नक्शा बना होता था। ये नक्शे भी कैलेंडर और पोस्टर के आर्टिस्ट बनाते थे और ये छापे जाते थे, आज भी मिलते हैं। अगर आप बनारस में जाएं, उज्जैन में जाएं या और किसी धार्मिक स्थल पे जाएं, तो वहां पर आपको ये नक्शे मिलेंगे। और अगेन फिर से मैं बताऊंगा कि इन नक्शों को बनाने वाले जो आर्टिस्ट हैं, वो कोई ऐसा नहीं है कि हिंदू आर्टिस्ट ही सिर्फ हिंदू नक्शा बनाएगा, वो मुस्लिम भी बना सकता है। फिर मैंने जैसे बताया कि बहुत से मुसलमान ये नहीं पसंद करते हैं कि कोई पिक्चर अपने घर में लगाएं, लेकिन उनको कैलीग्राफी और जो कुरान में जो चीजें होती हैं, कुरान की जो चीजें होती हैं, वो देख सकते हैं। तो उन्होंने बहुत से ऐसा आर्ट है जो कैलीग्राफी से बनाया गया है, जिसमें सिर्फ कुरान की आयत रखी गई है और चारों तरफ उसमें पिक्चर्स बना दी गई हैं, फूल पत्तियां और नेचर के जो चीजें हैं वो बनाई गई हैं। ये ऐसे पोस्टर्स बहुत बने थे, ये आप देख सकते हैं। ये पोस्टर छपा है इंटरनेशनल पिक्चर कंपनी बॉम्बे, 1930s का है ये। और फिर इसी तरह से जो शिया शिया जो श्राइन्स हैं, उनके बहुत सारे पिक्चर्स हैं। जैसे ये इमाम हुसैन की श्राइन है करबला में, ये भी छापी गई है पीपीसी बॉम्बे। ये बॉम्बे की एक फेमस मशहूर एक प्रिंटिंग प्रेस थी जिसने ये छापी है 1950 के लगभग। और इसी तरह से एक पब्लिशर थे ब्रिजबासी, अभी भी हैं वो। ब्रिजबासी ने अपना काम जो है बिजनेस शुरू किया कराची में 1947 से पहले, और उन्होंने काफी सारे हिंदू पोस्टर्स छापे, लेकिन फिर वो इस्लामिक पोस्टर भी छापे 1947 के बाद। वो इंडिया में आ गए, मथुरा में थे, बॉम्बे में थे और उसके बाद दिल्ली में उनका प्रेस था। तो उनकी छापी हुई ये पिलग्रिमेज मैप है, जिसमें बताया गया है कि किस तरह से बीच में मक्का है, फिर मदीना है और बहुत सारे अलग अलग श्राइन्स हैं जो अर्ली इस्लाम इस्लाम के शुरुआत में जो बड़े बड़े महान लोग हुए थे, जैसे प्रॉफिट मोहम्मद, उनकी फैमिली के लोग थे, उनके अलग अलग श्राइन्स हैं जहां जहां आप जा सकते हैं। और इस मैप में जेरूसलम के भी श्राइन्स हैं और इराक के भी श्राइन्स हैं। और क्योंकि जो लोग हज करने जाते हैं, वो कोई जरूरी नहीं है कि सिर्फ मक्का मदीना ही जाएं, वो और दूसरे श्राइन्स पे भी जाते हैं मक्का में के अलावा, इराक जाते हैं, इसराइल जाते हैं, अफगानिस्तान जाते हैं, बहुत सारी जगहों पे जा करके फिर वो वापस आते हैं। तो एक तरह से ये भी एक पिलग्रिमेज मैप है जिसमें सारे इस्लामिक जो धार्मिक स्थल हैं वो बनाए गए हैं। और जैसा मैंने बताया कि जेरूसलम जाते हैं, तो ये एक मैप है बैतुल मुकद्दस, या जो जेरूसलम में जो जो फेमस श्राइन है, जो तीन अलग अलग धर्मों की श्राइन है, इसमें इस्लाम भी और क्रिश्चियनिटी का भी इम्पोर्टेंस है और जूडाइज्म का भी इम्पोर्टेंस है, तो तीनों धर्म के लोग इस श्राइन में आते हैं। तो ये छपा हुआ है, ये छपा है एक प्रिंटिंग प्रेस है जेबी खन्ना एंड कंपनी, जो मद्रास में था, आज भी है वो, अभी भी काफी चीजें छाप रहे हैं और काफी इस्लामिक श्राइन्स भी छापते हैं। आप इसमें देखेंगे कि पीछे एक पहाड़ बने हुए हैं, पहाड़ के पीछे से सूर्य सूर्य की किरणें निकल रही हैं। वो पहाड़ जो है वो माउंट सिनाई जिसको हम बोलते हैं वो है, उसमें लिखा हुआ है जबल तूर सीना, विच मीन्स माउंट सिनाई। तो इस तरह की ये पिक्चर्स इंडिया में छपी और यहाँ पे बहुत पॉपुलर हुई और यहाँ पे लोग अपने अपने घरों में लगाते हैं। और जब लोग हज करने जाते थे तो उस समय की भी पिक्चर्स हैं, जैसे ये अगेन जैसे मैंने बताया आर्टिस्ट पी सरदार की बनाई हुई है, ये 1960 की, ऊपर लिखा हुआ है खुदा हाफिज और इधर आर्टिस्ट का नाम लिखा हुआ है पी सरदार। फिर ये अगेन जैसे मैंने कहा कि ये हिंदू पब्लिशर्स भी हो सकते हैं, या बहुत से जो हिंदू बिजनेसमैन हैं जो अपनी प्रोडक्ट को बेचने के लिए इस्लामिक थीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे इसमें नीचे लिखा हुआ है राजन ट्रेडिंग कंपनी शिवकाशी। शिवकाशी जो है वो साउथ इंडिया में तमिलनाडु में एक छोटा सा कस्बा है, गांव है, जिसमें जो बहुत बड़ा प्रिंटिंग सेंटर है, जहाँ पे सारी ज्यादातर प्रिंटिंग जो है इन कैलेंडर्स की और पोस्टर्स की शिवकाशी में होती है, तो वहां का छपा हुआ है ये। अब जैसा मैंने कहा कि इस्लामिक पोस्टर आर्ट में
मनुष्य की को नहीं बनाया जाता था, लेकिन कुछ ऐसे पोस्टर्स और कैलेंडर्स हैं जहां पे मनुष्य की तस्वीरें भी हैं। जैसे ये एक कैलेंडर है जिसमें 6 सूफी संत बनाए गए हैं, और इनमें से जो सबसे ऊपर लाल पगड़ी में है, ये गौसुल आजम अब्दुल कादिर जिलानी हैं, जिनका श्राइन बगदाद में है, ये इराक के थे। और उसके अलावा जो बाकी 5 हैं वो सब इंडिया के हैं, जैसे गरीब नवाज हैं जो अजमेर में हैं जिनकी दरगाह, तो उनकी पिक्चर भी बनाई है और साथ में उनकी श्राइन भी छोटे से एक बॉक्स में बना दी है। और ये कैलेंडर भी छापा था ब्रिजवासी ने, और मैंने जब ब्रिजवासी के लोगों से बात की तो उन्होंने बताया कि जब ये कैलेंडर उन्होंने छापा तो किसी ने उन पर एक केस कर दिया, किसी मुसलमान ने, कि आपने ऐसे कैसे ये बना सकते हैं। और केस उन्होंने इस बात पे नहीं किया कि आपने मनुष्यों को बनाया है, बल्कि उन्होंने ये कहा कि ये जो 6 लोग हैं इसमें आपने बनाए हैं, ये अलग अलग जगहों पे थे और अलग अलग टाइम में थे। जैसे जो सबसे ऊपर जो रेड टर्बन में है, ये 10th सेंचुरी में थे, उसके बाद गरीब नवाज जो थे वो 11th-12th सेंचुरी में थे, उसके बाद निजामुद्दीन औलिया हैं और बाबा फरीद हैं और कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी हैं, ये सब लोग जो हैं ये चिश्ती सूफी हैं, चिश्ती जो चिश्तिया ऑर्डर था सूफियों का, ये उसके सूफी हैं। तो किसी ने ये केस किया कि ये सब तो अलग अलग टाइम में थे, आप कैसे दिखा सकते हैं कि ये सब 6 लोग एक साथ बैठे हुए हैं। तो जो पब्लिशर था उसने जो डिफेंड किया, उसने ये कहा कि मैंने इसलिए इनको 6 लोगों को एक साथ बिठाया है क्योंकि ये सब एक ही ऑर्डर में आते हैं, इनका एक ही सिलसिला है, एक ही लीनियज है जिसमें ये आते हैं, और मुसलमानों को इन सब से बहुत ज्यादा प्रेम है और बहुत ज्यादा इनसे एक तरह से उनको उनको मानते हैं, इसलिए इनको हमने एक साथ डाला है। और उसने ये भी बताया कि मुगल आर्ट में इन 6 लोगों को बनाया गया है, तो एक्चुअली ये पिक्चर 20th सेंचुरी की है, मगर इसको अगर आप पीछे जाएं तो मुगल आर्ट में 17th सेंचुरी से ये पिक्चर बनती आ रही है और फाइनली आकर के 20th सेंचुरी में ये कैलेंडर में भी आ गई। तो ये एक तरह से देखा जाए तो कनेक्शन है पुराने मिनिएचर पेंटिंग्स का, मुगल आर्ट से आकर के ये कनेक्ट होती हैं, मिलती हैं आकर के एक तरह से। और अलग अलग जो आर्टिस्ट हैं, जो आज के आर्टिस्ट हैं, वो भी एक तरह से उस लीनिएज से या उस उन्हीं फैमिली से चले आए हैं। बहुत से, मैं आपको बताऊं कि मुगल जो लास्ट मुगल एम्परर थे बहादुर शाह जफर, उनके दरबार में एक आर्टिस्ट थे जिनको मक्का भेजा गया, मक्का मदीना, और उन्होंने वहां जाकर के बैठ करके मक्का की एक बहुत बड़ी तस्वीर बनाई, मक्का मदीना की, और वो लेकर के आए, और वो आज भी कुछ प्राइवेट कलेक्शंस में है। और उन्हीं की फैमिली से आगे चल करके लोगों ने लाहौर में भी कुछ पिक्चर्स बनाई, और फिर आगे चल के वो, तो एक तरह से पूरी एक एक, एक कड़ी जुड़ती है इन सारे आर्टिस्ट के साथ। जो पुराने आर्टिस्ट थे वो उन्हीं की फैमिली से आगे चल के कुछ लोगों ने जो सिनेमा के पोस्टर्स और जो सिनेमा के बिलबोर्ड्स भी बनाए वो भी उन्होंने ही बनाए, और आगे चल के धार्मिक तस्वीरें भी बनाई। तो एक बहुत इंटरेस्टिंग कनेक्शन है इन सारे चित्रकारों का। एक और बहुत मजेदार ये तस्वीर है, ये आपको देख करके लगेगा कि शायद ये कोई हिंदू मंदिर की तस्वीर है, लेकिन ये ऊपर लिखा हुआ है नक्शा पहाड़ हाजी मलंग शाह बाबा दरबार हाजी मलंग। हाजी मलंग का जो दरगाह है या मजार है, ये महाराष्ट्र में बॉम्बे के पास एक स्टेशन है, कल्याण स्टेशन, कल्याण स्टेशन से ये कुछ दूरी पर पहाड़ पर है ये हाजी मलंग की बाबा की दरगाह। लेकिन इस पिक्चर में एक तरह का नक्शा बनाया गया, एक मैप बनाया गया है उन लोगों के लिए जो आते हैं, जो श्रद्धालु आते हैं देख वहां जाने के लिए। तो सबसे नीचे बॉटम में एक रेलवे स्टेशन है, कल्याण रेलवे स्टेशन, और आप देखेंगे कि उसके आसपास कुछ टैक्सीज, कुछ कार्स पुराने टाइम की खड़ी हैं। तो इसमें ये बताया है कि जब आप कल्याण स्टेशन से नीचे उतरेंगे तो पहले आपको एक टैक्सी लेना है, टैक्सी या तांगा लेकर के आप आगे जाएंगे, फिर वहां पर आपको एक जगह से आपको बस लेना है, फिर वो बस 2 घंटा चलेगी, वो 2 घंटा चलने के बाद फिर आपको एक पहाड़ के पास रोकेगी, फिर वहां से उतर के आपको ऊपर चलना है, आपको 2 घंटा ऊपर पहाड़ पे चलना है। वो सारा का सारा 3-4 घंटे का जो मैप है वो उन्होंने एक नक्शे में दिखा दिया।
एक तरह से देखा जाए तो ये मिनिएचर पेंटिंग के स्टाइल से काफी सिमिलर है, जो हमारे पुराने मुगल के टाइम में या और दूसरे राजस्थानी स्टाइल की मिनिएचर पेंटिंग होती थी या पहाड़ी स्टाइल की होती थी। उसमें क्या होता था कि एक ही पिक्चर में पूरी कहानी बता देते थे वो, कि एक एक तरफ जैसे दिखाया कि एक महारानी है, उसने अपने तोते को कहानी सुनाई, फिर वो तोता वहां से उड़ा और वो कई मील तक उड़ता हुआ दूसरे महल में गया, वहां उसने शहजादे को कुछ बताया। वो पूरी की पूरी कहानी एक ही पिक्चर में बनाते थे। वो स्टाइल जैसे आज हम जैसे कॉमिक्स बनाते हैं तो कॉमिक बुक में हर एक एक्शन के लिए अलग अलग पिक्चर होती है, लेकिन पुराना जो हमारा स्टाइल था मिनिएचर पेंटिंग का, उसमें एक ही पिक्चर में सारी स्टोरी बता दी जाती थी। तो एक तरह से देखा जाए तो ये कैलेंडर आर्ट में भी वही स्टाइल फॉलो किया गया है, क्योंकि जो आर्टिस्ट हैं वो वही आर्टिस्ट हैं, उन्हीं की फैमिलीज के लोग चले आ रहे हैं जो इस तरह की आर्ट बनाते हैं। जैसा मैंने बताया कि अलग अलग धर्म के लोग अलग अलग चीजें, अलग अलग धर्म दूसरे धर्मों की पिक्चर बनाते हैं। जैसे ये एक पिक्चर है, मक्का मदीना की तस्वीर है जो बहुत पॉपुलर है। इसमें आप देखेंगे गौर से, मैं आपका थोड़ा क्लोजअप दिखाता हूँ कि इसमें ये कबूतर या फाख्ता जिसे कहते हैं डव, वो हैं दो इन्होंने दिखाए हैं, और अगर आप और गौर से देखें तो उस फाख्ता के या उस कबूतर के पैर परों में से खून निकल रहा है, खून टपक रहा है। नीचे आप देखिए आर्टिस्ट का नाम है बालकृष्णा, बालकृष्णा ने ये पिक्चर बनाई है और उसने दिखाया है कि मक्का मदीना है और दो कबूतर या दो डव्स बैठे हुए हैं जिनके खून निकल रहा है। इसका क्या मतलब है? ये एक बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत ही रोचक बात है कि जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं ब्लीडिंग हार्ट पिजन्स या ब्लीडिंग हार्ट डव, ये क्रिश्चियनिटी में, ईसाई धर्म में एक सिंबल है, एक एक बहुत बड़ा चित्र की तरह से पेश किया गया है कि कोई एक बर्ड होती है जो अपने आप को अपने अपनी चोंच से अपने ही आप को जख्म करती है, अपने अपने आप को चोट मारती है और जो ब्लड निकलता है तो एक तरह से वो उसका सेक्रीफाइस होता है। एक ऐसी बर्ड भी होती है, एक ऐसा परिंदा होता है जो अपने आप को, उसके पास उसके छोटे छोटे बच्चे हैं और बच्चों को खिलाने के लिए कुछ नहीं है, पानी नहीं है, तो वो अपने ही सीने पर जख्म करके अपना ब्लड निकाल के बच्चों को खिलाती है। एक तरह का सेक्रीफाइस या एक तरह की कुर्बानी देना। तो कुर्बानी का जो कॉन्सेप्ट है ये सारे धर्मों में है कि अपने आप को कुर्बान करके मैं भगवान को या अल्लाह को पेश करूं। तो ये आप बहुत बहुत ही रोचक ये तस्वीर है कि मक्का मदीना बनाया है और ये परिंदे, ये तस्वीर बनाई है कि जो परिंदे अपने आप को मार के अपने खून निकाल रहे हैं। इसमें बहुत सारी चीजें आती हैं, सैक्रिफाइस भी आता है और इस्लामी फोकलोर में, इस्लामी जो इमेजिनेशन है उसमें एक चीज ये भी है, उनको ये लगता है कि मक्का मदीना में बहुत सारे कबूतर होते हैं और वो कबूतर उड़ते रहते हैं, तो वो चाहते हैं कि भारत में भी जो कबूतर है वो उसको अपना मैसेज देते हैं कि तुम जाओ, उड़कर जाओ और मदीना मेरा मेरा पैगाम लेकर के जाओ। तो इस तरह की बहुत सारी चीजें इसमें, इस तस्वीर में बताने की कोशिश की है आर्टिस्ट ने, और जैसा मैंने बताया आर्टिस्ट का नाम है बालकृष्णा। तो ये एक तरह से मैं समझता हूँ कि उसकी अपनी पर्सनल डिवोशन है जो आर्टिस्ट इस तरह की तस्वीरों में पेश कर रहा है, चाहे वो हिंदू हो मुसलमान हो, वो उसकी डिवोशन हो सकती है मक्का मदीना के बारे में। इसी तरह से ये एक एक पिक्चर का एक छोटा सा पार्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ, अकबर नीचे लिखा हुआ है, अल्लाहू अकबर, और आर्टिस्ट का नाम है किशोर। तो इस तरह के कई आर्टिस्ट हैं, किशोर है, बालकृष्णा है। फिर ये एक पिक्चर है जो ब्रिजवासी ने छापी है, जो सेंट अब्दुल कादिर जिलानी है जो बगदाद के, और उनका पूरा एक एक कहानी इसमें बताई गई है। और जो इधर एक महिला है, आप देख सकते हैं कि वो महिला बिल्कुल इंडियन ड्रेस पहने हुए हैं, जो एक तरह से पंजाबी ड्रेस भी कह सकते हैं आप, पंजाबी सूट पहने हुए है, और वो बगदाद के एक संत की के सामने अपने अपने अपना दामन को या अपने दुपट्टे को फैला रही है। और बीच में आप देख सकते हैं एक रिवर है और उस रिवर में एक बोट है और एक नीचे एक हाथ है। तो एक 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 मिरेकल हुआ था यहाँ पर कि एक बोट में कुछ एक फैमिली जा रही थी और एक वहां पर एक वो बोट जो थी, वो कश्ती जो थी, वो डूब गई पानी में,
और फिर कई साल गुजरने के बाद उस फैमिली की एक मेंबर गई संत अब्दुल कादिर जिलानी के पास और उसने दुआ की कि आप, मेरी पूरी फैमिली डूब गई है पानी में, और उन्होंने एक दुआ की और एक हाथ निकला पानी के अंदर से और उसने पूरी की पूरी बोट को वापस निकाल दिया और सारे लोग उसमें जिंदा थे और बच गए। तो इस तरह की कहानियां, पूरी की पूरी कहानियां जो हैं वो इस कैलेंडर आर्ट में पेश करने की कोशिश की गई है। बहुत मजेदार तरह की चीजें हैं और एक तरह से मैं देखता हूं कि जब ये तस्वीर आप अपने घर में लगाते हैं तो आपका जो अकीदत है, आपकी जो एक आस्था है, वो बार बार, और घर के जो बच्चे हैं वो जब देखते हैं, फैमिली मेंबर्स हैं जो घर में देखते हैं, तो एक तरह से एजुकेशन, उनकी एक एजुकेशन होती है, एक तालीम होती है धर्म के माइथोलॉजी में कि कैसे वो सीखें इस हमारे अपने धर्म की माइथोलॉजी को, हिस्ट्री को, इन इन तस्वीरों के जरिए वो सीखने को मिलती है। इसी तरह से इस्लाम में, मुस्लिम्स में करबला का जो इंसिडेंट हुआ, करबला में एक युद्ध हुआ जिसमें प्रॉफिट मोहम्मद के ग्रैंडसन जो थे इमाम हुसैन, उनको शहीद कर दिया गया, उनको मार दिया गया, उनकी फैमिली को मार दिया गया, तो उसका भी पूरा पोर्ट्रेट एक इन कैलेंडर आर्ट में दिखाया गया है। ये भी ब्रिजवासी ने छापी है। इसमें भी आप देखेंगे कि कोई भी मनुष्य नहीं दिखाया गया है, मनुष्य की जगह उन्होंने एक रेड रोज, एक लाल रंग का गुलाब का फूल रख दिया है और उस पर उनका नाम लिख दिया है। एक घोड़ा है जो भाग रहा है, वो घोड़ा उसका नाम है जुलजिना, जो इमाम हुसैन ने उस घोड़े पर सफर करके वहां पहुंचे थे और सब लोगों को मार दिया गया था, सिर्फ वो घोड़ा बचा था और उसको भी एक तरह से एक सिंबल के तौर पे इस्तेमाल किया गया है। वो घोड़े की तस्वीरें आपको और भी मिल जाएंगी। जैसा आप ये देखेंगे, ये पिक्चर में दिखाया गया, ऊपर लिखा है या हुसैन और नीचे वो घोड़ा है, और बैकग्राउंड में आप देखेंगे कि एक खून की नदी बह रही है, रिवर ऑफ ब्लड, क्योंकि उस करबला में इतने सारे लोगों को शहीद कर दिया गया था कि वो वहां पर एक खून की नदी उस आर्टिस्ट ने दिखाई है। इसी तरह से बहुत सारे लोकल सेंट्स हैं जो इन कैलेंडर्स में पेश किए गए हैं, जैसे ये बाबा सैलानी हैं जिनकी दरगाह महाराष्ट्र में है, या एक ख्वाजा खिज्र हैं। मैंने सिर्फ इंडिया के ही नहीं बल्कि बहुत से पाकिस्तान के भी कैलेंडर आर्ट जमा किए हैं, तो आप देख सकते हैं कि ये जो है, ये एक तस्वीर ऐसी है जो मुसलमान भी यूज करते हैं और हिंदू भी यूज करते हैं। जो सिंध के हिंदू हैं वो इसको एक तरह से उनके अपने एक एक सेंट हैं जिनके लिए, जिनका नाम वो कहते हैं बाबा झूले लाल, तो ये झूले लाल के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है हिंदुओं के जरिए, और ख्वाजा खिजर के नाम से मुसलमान इसको इस्तेमाल करते हैं। तो बहुत इंटरेस्टिंग तरह की ऐसे सिंबल, ऐसे चित्र जिनको हिंदू और मुसलमान दोनों इस्तेमाल करते हैं। ऐसी बहुत सारे एग्जांपल्स हैं, मैं आपको दिखाता जाऊंगा। जैसे एक ये पिक्चर है जो जेरूसलम के श्राइन की है इसराइल में, ये बनाई है के माधवन आर्टिस्ट हैं, जो तमिलनाडु के आर्टिस्ट थे। उन्होंने भी बहुत सारे हिंदू मुस्लिम हर तरह की पिक्चर्स बनाई हैं, और ये आर्ट, ये बनाई है अगेन मक्का मदीना, और आप देख सकते हैं इसका आर्टिस्ट का नाम है टी डी पांडियन। अगेन आप देख सकते हैं कि ये एक हिंदू आर्टिस्ट है जिसने इस्लामिक पिक्चर बनाई है। इसमें आप एक चीज देखेंगे कि ऊपर टॉप पर एक नंबर लिखा है 786। पता नहीं आप लोगों को मालूम है या नहीं, 786 काफी मुसलमान जो है वो बहुत इस्तेमाल करते हैं इसको, कैलेंडर में भी लिखा होता है या अपने दुकान पे लिखा होता है, अपने घरों में लिखा होता है, किसी कार के पीछे, ट्रक के पीछे लिखा होता है। ये बहुत लकी नंबर माना जाता है, और 786 का इस तरह से है कि इसको अगर हम लैंग्वेज में ट्रांसलेट करें तो इसका मतलब है बिस्मिल्ला, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे अरबी में अलिफ बे ते जो अल्फाबेट्स होते हैं ए बी सी डी की तरह से, तो उसमें हर एक अल्फाबेट को नंबर दिया है, जैसे अलिफ को 1, बे को 2, से को 3, इस तरह से पूरे उसको अगर नंबर में दिया जाए तो आप कोई भी फ्रेज या कोई भी सेंटेंस या कोई भी नाम को नंबर में कन्वर्ट कर सकते हैं, उन सारे नंबर्स को ऐड करें
तो बिस्मिल्ला को अगर के नंबर्स को अगर ऐड किया जाए तो वो 786 बनता है। इसीलिए 786 बहुत से लोग यूज करते हैं, और आपको मैं बताऊं कि बहुत से हिंदू भी यूज करते हैं, बहुत से हिंदू लोग 786 लिख देते हैं, उनको लगता है कि इसको इस्तेमाल करने से हमारे लिए ये बहुत लकी आएगा और हमारी बिजनेस में कुछ अच्छा होगा। बहुत सी फिल्मों में भी यूज किया गया है, आपने देखा होगा एक कुली नाम की एक फिल्म थी जिसमें बिल्ला नंबर 786, कुली जो अपना एक एक बैज लगाता था या बिल्ला लगाता था, वो 786 नंबर था। तो बहुत रोचक किस्म की इसमें चीजें हो रही हैं। बहुत सी एग्जांपल्स हैं जो मैं आपको दिखा सकता हूँ। और मुझे ऐसा लगता है कि जैसे इंडिया में जो मक्का मदीना की तस्वीरें बनाई गई वो बिल्कुल उसी तरह से बनाई गई जैसे हिंदू टेम्पल आर्किटेक्चर होता है, या टेम्पल में किसी एक हिंदू देवी देवताओं की जो मूर्ति है उस मूर्ति के चारों तरफ जो सजावट होती है, फूल पत्तियां ये सब सजाना। तो एक तरह से इंडिया के जो चित्रकार थे उन्होंने मक्का मदीना के चारों तरफ भी उसी तरह से सजावट सजाया, उसी तरह से डेकोरेशन किया जैसे जैसे मंदिरों में होता है। तो यहाँ की जो मक्का मदीना की भी तस्वीरें हैं वो बहुत ही यूनिक, बहुत ही स्पेशल हैं, जो आपको इंडिया के बाहर अगर आप जाएंगे तो शायद आपको इस तरह की नहीं मिलेंगी। फिर मैं वापस एक थीम पर आता हूँ। जब मैंने शुरू में बताया था कि जब भारत आजाद हो रहा था तो एक तरह से भारत की जो फ्रीडम फाइटर्स थे उनको एक तरह से हिंदू धर्म के साथ जोड़ने की कोशिश की गई। जैसे आप इसमें देख सकते हैं नेताजी सुभाष चंद्र बोस हैं जिनको देवी जो है वो तलवार दे रही हैं, या इसी तरह से शिवाजी हैं उनको भी देवी जो है वो तलवार दे रही हैं, जिसको अस्त्रदान भी कहा गया है। ये काफी आपको नमूने मिलेंगे। इसी तरह से आप देखेंगे कि महात्मा गांधी या नेहरू बैठे हुए हैं और एक हिंदू भगवान जो है वो विष्णु उनको एक तरह से अवतार, एक तरह से नए भारत को एक तरह से ब्लेस कर रहे हैं, या उसको एक एक अपनी श्रद्धांजलि दे रहे हैं। इसी तरह से आप ये देखेंगे कि इस पिक्चर में गांधी हैं और साथ में गौतम बुद्ध है और जीसस क्राइस्ट हैं, और नीचे एक भारत के लोगों की एक लाइन, एक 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 कुछ लोगों की कतार चली आ रही है। लेकिन आप देखेंगे इन सारी पिक्चर्स में हिंदुइज्म पोर्ट्रे किया गया है, क्रिश्चियनिटी है, बुद्धिज्म है, लेकिन इस्लाम को पोर्ट्रे नहीं किया गया, इस्लाम की कोई सिंबल इसमें नहीं दिखाया गया। तो कभी कभी मैं सोचता हूं कि जो भारत, नए भारत का जो आविष्कार, नए भारत का जो इमेजिनेशन या उसकी जो इमेज बनी उसमें धर्मों को तो लगाया लेकिन इस्लाम को बहुत ज्यादा पोर्ट्रे नहीं किया गया। ये जो पिक्चर है इसका मैं नीचे वाला पार्ट आपको दिखाना चाहता हूँ। आप इसमें देखेंगे कि एक तरह से मॉडर्न इंडिया दिखाने की कोशिश की गई है कि उसमें एक अमीर आदमी और गरीब आदमी, यानी एक राजा और फकीर साथ में चल सकते हैं, एक अपर कास्ट का आदमी और एक किसान साथ में चल सकते हैं, एक लोअर कास्ट अपर कास्ट साथ में चल सकते हैं। एक तरह से इक्वालिटी या बराबरी का एक एक वो दिखाने की कोशिश की गई है। लेकिन इसमें भी जो आर्टिस्ट है उसका उसकी जो प्रेजुडिस है या उसकी जो अपनी एक पर्सनल लिमिटेशन है वो दिखाई देती है कि उसमें एक एक शूद्र भी है जिसके हाथ में झाड़ू है मगर वो पीछे है, और इसमें कहीं मुसलमान तो शायद है भी नहीं, बहुत पीछे महिलाएं बिल्कुल लास्ट में, अगर आप देख सकते हैं उस तस्वीर को, बहुत पीछे महिलाएं कहीं हैं। तो मतलब नया भारत की तस्वीर दिखा रहे हैं मगर उसमें भी आर्टिस्ट अपनी जो उसकी प्रेजुडिस या बायस है वो नजर आ रही है। एक और तस्वीर आप जिसमें देख सकते हैं कि नया भारत, हरित क्रांति, फ्रीडम स्ट्रगल, गांधी, लेकिन साथ में जीसस क्राइस्ट हैं और बुद्धा है लेकिन और कोई मजहब नहीं है। फिर से आप देखेंगे गांधी है जिनके हाथ में गीता है, नीचे भारत माता है, नेहरू है, ऊपर हिंदू और बुद्धिस्ट है, लेकिन कोई इस्लामिक सिंबल नहीं है। मैंने एक कैलेंडर पब्लिशर से बात की कि भाई ऐसा क्यों है, तो उन्होंने कहा कि हम कोई इस्लामिक देवी देवता को दिखा ही नहीं सकते, अगर हम दिखाएंगे तो उसमें झगड़ा हो जाएगा, हम कोई प्रॉफिट मोहम्मद को तो दिखा नहीं सकते, इसलिए हमने
इस्लाम को इसमें रिप्रेजेंट नहीं किया है, उनका ये मानना है। लेकिन मैंने कहा भाई और भी तरीके हो सकते हैं अगर आप इस्लाम को रिप्रेजेंट करना चाहें, क्योंकि इस्लाम हिंदू जितने भी धर्म हैं वो सब देश के इंडिया के का हिस्सा हैं, तो आपको दिखाना चाहिए। लेकिन उन्होंने कहा कि हम कोई इस्लामिक डेटी या कोई देवी देवताओं को नहीं डाल सकते, इसलिए हमने उसको इसमें नहीं डाला है। फिर से आप देख सकते हैं ये पुराने पुराने कैलेंडर हैं जिसमें जिसमें भारत माता है, जो एक तरह से नेहर गांधी को नया भारत दे रही है, मगर उसमें एक एक धर्म के ही लोग ज्यादातर। लेकिन इस पिक्चर में आप देख सकते हैं कि इसमें मौलाना आजाद भी हैं और नीचे फ्रंटियर गांधी भी हैं और एक तरफ शाहनवाज और कैप्टन शाहनवाज और दूसरे लोग भी हैं, तो एक तरह से थोड़ा सा उन्होंने बैलेंस करने की कोशिश की है। तो ये अलग अलग टाइप के आपको पोस्टर्स और कैलेंडर्स इसमें दिखाई देंगे, बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं। इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें ऊपर एक टॉप पर एक कॉर्नर में उन्होंने कुछ थोड़ा सा मुस्लिम और हिंदू को साथ में लाने की कोशिश की है, गांधी जी जो है वो एक हिंदू और मुस्लिम बच्चे को साथ में दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। इसी तरह से गांधी को तो खैर बहुत पोर्ट्रे किया गया है इस पिक्चर में, उन्होंने दिखाया है कि गांधी एक तरह से एक पूजा में या मेडिटेशन में बिजी हैं, और बैकग्राउंड में आप देखेंगे कि सारे धर्मों के उसमें मंदिर भी है, मस्जिद भी है, गुरुद्वारा भी है और क्रिश्चियन का चर्च भी है। तो कुछ कुछ ऐसे भी हैं जिसमें एक तरह से नेशनल इंटीग्रेशन या इस तरह की चीज पेश करने की कोशिश की गई है। और मैं लास्ट में कुछ ऐसी इमेजेस दिखाना चाहता हूँ, क्योंकि हम बात कर रहे हैं एक 1940s की। मैं दिखाना चाहता हूँ कि एक तरह से देखा जाए तो भारत के अलावा जब पार्टीशन हो गया और पाकिस्तान और बांग्लादेश वगैरह बने, तो कुछ ऐसे आर्टिस्ट थे जो उन जगहों के लिए भी उन्होंने वो पिक्चर्स बनाई। जैसे ये एक पिक्चर है जो दिखाती है फ्यूनरल ऑफ कायदे आजम, जो पाकिस्तान के थे कायदे आजम मोहम्मद अली जिना, जब उनकी डेथ हुई और उनका जब जनाजा जा रहा था तो उसका एक सीन उन्होंने बनाने की कोशिश की है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसके आर्टिस्ट का नाम है दास गुप्तो, तो और ये इंडिया में ही छपा है। इसमें सारे जो पाकिस्तान के फ्रीडम फाइटर्स या उस वक्त के जो लीडर्स थे या आर्मी के लोग हैं वो सब इसमें हैं, और आर्टिस्ट का नाम भी नीचे दिया हुआ है दास गुप्तो, और नीचे लिखा हुआ है कायदे आजम का आखिरी सफर। चूंकि इसमें हिंदी में लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये पिक्चर इंडिया में छपी है। इसी तरह से जब बांग्लादेश बना तो उस टाइम में वहां के भी कुछ ऐसे पिक्चर्स हैं, जैसे ये बंगा बंधु, इसके आर्टिस्ट का नाम है रवि, और रवि ने इंडिया के बहुत सारे कैलेंडर पिक्चर्स बनाए हुए हैं। तो इस तरह की पिक्चर्स बनी हैं, और आपने जैसे देखा होगा कि ऐसी पिक्चर्स जो पाकिस्तान जो बांग्लादेश के आजादी के टाइम पे जो मूवमेंट था, तो उसको भी एक तरह से कैलेंडर और या पोस्टर आर्ट में बनाने की कोशिश की गई है। तो ये बहुत सारी जो मैंने आपको अलग अलग टाइप के नमूने दिखाए, अलग जो मिसालें दिखाई, इससे पता चलता है कि जो एक एक अलग टाइप का एक मूवमेंट है जो कैलेंडर आर्ट में चल रहा है, और लोग उनके अपने लॉजिक हैं, अपने स्टाइल है, अपने स्टाइल से बना रहे हैं, और कोई ऐसा धार्मिक बंटवारा नहीं है, कोई ऐसा नहीं है कि एक ही धर्म के लोग एक ही तरह की चीजें बनाते हों। जो इंडस्ट्री है, जो पब्लिशिंग पब्लिशर्स हैं, उनके लिए उनकी बिजनेस ज्यादा इम्पॉर्टेंट है कि किसी तरह से उनको अपना सामान बेचना है, जो वो छाप रहे हैं उनको बेचना है। उनको इससे कोई मतलब नहीं है कि उनका जो खरीदने वाला है वो हिंदू है या मुस्लिम है। बल्कि मैंने जब इस पर रिसर्च की तो मैंने देखा कि जो पब्लिशर हैं और जो सड़क पे जो बेचने वाला है, जो कैलेंडर पोस्टर बेचता है, वो पब्लिशर उनके साथ कांटेक्ट रखते हैं और उनसे पूछते हैं, जो बेचने वाला है, जो दुकान वाला है, उससे पूछते हैं कि कौन सी चीज ज्यादा बिक रही है, कौन सा स्टाइल ज्यादा पॉपुलर हो रहा है, हिंदू पिक्चर्स बिक रही हैं या मुस्लिम पिक्चर्स बिक रही हैं, कौन से टाइम पे, और उसी हिसाब से वो छापते हैं, कोई नई नई पिक्चर्स निकालते हैं। वो हर साल नई चीजें निकाल के लाते हैं, हर साल कोई कोई नई बात निकाल कर लाते हैं।
तो ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इंडस्ट्री है जो चलती आ रही है पिछले 100-150 सालों से, और अभी भी चल रही है और आगे भी मुझे लगता है। वैसे तो अब बहुत कुछ डिजिटल हो गया है, अब हम लोगों को कैलेंडर की जरूरत नहीं रही, शायद हम लोग सिर्फ मोबाइल फोन में देख लेते हैं, लेकिन अभी भी आप गांव में जाएंगे, किसी रूरल एरिया में जाएंगे तो आप देखेंगे कि लोग अभी भी कैलेंडर का यूज करते हैं, और पिक्चर्स, धार्मिक तस्वीरें तो इस्तेमाल होती ही हैं और गांव में अभी भी बिकती हैं, जो मेले होते हैं या जो बाजार लगते हैं या उनमें ये तस्वीरें ज्यादा बिक रही होती हैं। तो एक पूरी इंडस्ट्री है जो मार्केट को केटर करती है और उस मार्केट के लिए प्रोड्यूस करती है, और हर साल उनको नए नए चीजें बनानी होती हैं। वो पुरानी चीजों को अगर बेचेंगे तो उनकी नहीं बिकती हैं, तो पुराने आर्ट में कुछ कुछ नई नई चीजें डाल करके वो लाते रहते हैं। तो ये मेरा एक एक छोटा सा आप लोगों के लिए एक नमूना था, मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा, और आप देख सकते हैं अपने चारों तरफ इस तरह का आर्ट कहाँ कहाँ मिलता है। हम लोगों का एक इन सारी चीजों को स्टडी करने का हमारा एक वेबसाइट है जिसको हम बोलते हैं tasveerghar.net, आप उस पर जा सकते हैं और उस पर और इस तरह की चीजें देख सकते हैं। तो यहाँ मैं अपनी बात खत्म कर सकता करता हूँ, और बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का देखने के लिए।